छत्तीसगढ़ में एक तरफ पारा जहां चढ़ रहा है तो दूसरी तरफ कई जगहों में हल्की बौछारें भी पड़ रही हैं। मौसम विभाग ने बताया कि राज्य के कुछ हिस्सों में गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश हुई और अगले कुछ दिनों तक यही ट्रेंड जारी रहने की संभावना है। साथ ही अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की बढ़ोतरी भी देखने को मिल सकती है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो राजधानी रायपुर में सबसे अधिक तापमान 41.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से 1.8 डिग्री ज्यादा है। दूसरी तरफ रायगढ़, सक्ती, सारंगढ़, बिलाईगढ़, बलौदाबाजार और बेमेतरा जिले में तेज हवाएं चली। सबसे कम न्यूनतम तापमान 22.0 डिग्री अंबिकापुर और जगदलपुर में दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार 20 अप्रैल को रायपुर में आसमान साफ रहेगा, लेकिन दोपहर शाम को आंशिक रूप से बादल छा सकते हैं। अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। अगले 3 दिनों तक गरज चमक और बिजली गिरने की घटनाएं जारी रहने की संभावनाएं भी जताई गई है। राज्य के 1-2 स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश भी हो सकती है। वहीं रायपुर शहर के लिए 20 अप्रैल का पूर्वानुमान है कि आसमान साफ रहेगा, लेकिन दोपहर या शाम को हल्के बादल छा सकते हैं। बारिश की बात करें तो शनिवार को जगदलपुर और बस्तर में 2 सेंटीमीटर बारिश हुई, जबकि बेमेतरा, नारायणपुर और बालोद में 1 सेंटीमीटर बारिश हुई। हालांकि प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में मौसम शुष्क ही बना रहा। रोजाना मौसम अपडेट के लिए आप बने रहिए खबर विभाग के साथ और हमारे YouTube चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए।